मित्रों नमस्कार। आज की वीडियो में आपका स्वागत है। देखिए, जिन लोगों को दम्मा है, खांसी है, लंबे समय से परेशान है, तो अब परेशान होने की जरूरत नहीं है। जिन लोगों को दम्मा होता है वो रात को खुद तो सोते ही नहीं, आसपास के लोगों को सोने नहीं देते, परेशान होते हैं। अब उसके लिए एक इलाज है, एक आसान सा उपाय है, आयुर्वेदिक है, घर पर हम आराम से अपनी रसोई में बना सकते हैं। तो निश्चित रूप से अगर इस उपाय को आप सही तरीके से बनाते हैं, सही अनुपात में बनाते हैं, तो निश्चित रूप से आपको 1 महीने के अंदर आपको खांसी और जो आपका जो दम्मा है वो ठीक होगा। और वो चीज़ें कौन कौन सी है, तो आइए जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, आपको 10 ग्राम जायफल लेना है। जायफल आप जानते हैं, 10 ग्राम जायफल, 10 ग्राम दालचीनी, दो चीज हो गई, 10 ग्राम जायफल, 10 ग्राम दालचीनी, और 10 ग्राम जो तीसरी चीज है वो है, एक आता है चक्कर फूल, CHAKKAR, चक्कर फूल कहते हैं उसको, चक्कर फूल पंसारी के हम मिल जाएगा। इन तीनों चीजों को कूट करके पाउडर बनाइए, और इस पाउडर में से जब आप इसका सेवन करेंगे, 1 चुटकी यानी कि चने के दाने के बराबर ये पाउडर आपको लेना है। इसको शुद्ध शहद, देखो शहद शुद्ध होना चाहिए, मधुमक्खियों वाला, 1 चम्मच शुद्ध शहद में 1 चने के दाने के बराबर पाउडर, जो आप तीनों चीजों से बनाएंगे, वो बनाना है। और इसको धीरे धीरे चाटना है। इस पाउडर को जो शहद में मिलाया गया है, धीरे धीरे इसको चाटना है। तो आप देखेंगे कि 1 महीने के अंदर जो दम्मा है, जो बड़ी बड़ी दवाइयों से ठीक नहीं हो पा रहा है, तो इस चटनी से, इस नुस्खे से निश्चित रूप से दमे में आराम मिलेगा। इसको आजमा करके देखिए और अंत में चैन की नींद लीजिए, और जो दम्मा है, जो खांसी है, उससे आपको छुटकारा मिलेगा। तो मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, नमस्कार।